अस्सलाम वालेकुम जी। ये देख रहे हैं आप, एग पड़े हुए हैं। मुर्गी जो है वो बैठी है अंडों पे। आज हम बेसिकली इनकी करेंगे कैंडलिंग। मैं आपको बताऊंगा कि अंडों की जो है वो कैंडलिंग किस तरीके से होती है। आज तकरीबन मुर्गी को अंडों पे बिठाए हुए हैं 13 दिन। आज 13वां दिन है अंडों पे बिठाए हुए। 2 तारीख हो गई है जनवरी की, और 20 दिसंबर को मैंने इसको अंडों पे बिठाया था। 13वां दिन है आज। तो हम इनकी करेंगे कैंडलिंग, और इसमें देखेंगे कितने अंडे जो हैं वो फर्टाइल हैं, और उसमें एग जो है चूज़ा बन रहा है, और कितने अंडे जो हैं वो ख़राब हैं। तो ये आपने सबसे पहले क्या कर लेना है, एक लाइट ले लेनी है, और जो अगर लाइट ऐसे ओपन है तो लाइट बंद कर देंगे, और फिर हम 1 बाय 1 नेक्स्ट की कैंडलिंग करेंगे। ठीक है, तो मैं भी लाइट बंद करता हूँ, तो फिर आपको इसका फ्लो जो है प्रोसेस सारा वो बताता हूँ। जी, अब देखें लाइट बंद कर ली है मैंने। और अब मोबाइल की आपने लाइट ऑन कर लेनी है। मोबाइल ले लेना है, या जो भी आपके पास है, अगर कोई टॉर्च वगैरह तो उसमें हम करेंगे इस तरीके से। एंड एग को आपने 1 बाय 1 इस तरीके से रखना है इस पर। अगर मैं आप ये देखें, आपको अगर नज़र आ रहा हो तो ये देखें, माशाल्लाह। अब आप ये देख रहे हैं, इसको मैंने रखा है इसके ऊपर। अभी मैं वो रख के दिखाता हूँ आपको। ये देखें, अभी आप देख रहे हैं, ये देखें इसमें चूज़ा बन रहा है। ये एक फर्टाइल है। अभी ये एक और एग है। अब ये देखें एक और एग। अब जब आप इस एग को देखेंगे तो इसमें जो है रोशनी कैसे पास हो रही है, यानी कि इसके अंदर रोशनी कितनी चमक रही है। इट्स मीन कि ये एग जो है वो बिल्कुल भी फर्टाइल नहीं है। ये देखें, अगर मैं इसको रोशनी के आगे करके दिखाऊं तो ये बिल्कुल खाली है। इसको मैं साइड पे रख देता हूँ। सेकेंड एग लेते हैं हम। ये देखें, इसमें से भी रोशनी पास नहीं हो रही है, और आपको इसमें बच्चा बनता हुआ नज़र आ रहा होगा। ये देखें रोशनी की, ये चेक करें, आपको इसमें रगें भी नज़र आ रही होंगी, और इसमें जो है बच्चे की मूवमेंट भी हो रही है। सेकंड एग है ये हमारा लाइट सूसेस का एग है। ये मैंने रखा था। इस पे भी देखें, एग जो है, ये वाला एग, इसमें भी बच्चे के हल्के हल्के बनने के असरात अभी हैं, लेकिन मुझे लगता है कि ये अंडा जो है वो हैच नहीं होगा, क्योंकि इसमें भी बहुत कम है। और दूसरा उठाते हैं। ये देखें, अभी इसमें भी बच्चा बन रहा है, ये आपको नज़र आ रहा होगा। ये देखें ज़रा, ये देख रहे हैं आप, ये देखें, यहाँ से देखें आप। और एक और एग उठाते हैं हम। ये देखें, ये भी माशाल्लाह फर्टाइल है एग। इसमें से रोशनी क्रॉस नहीं हो रही है। ओके, और ये देखें, इसमें भी रोशनी क्रॉस नहीं हो रही है। ये देखें, इसमें भी बच्चा जो है वो बन रहा है हमारे पास। ये देखें, ये एक और लाइट सूसेस का एग है मेरे पास। इसमें माशाल्लाह काफ़ी अच्छी ग्रोथ हुई हुई है अंदर। बच्चा जो है वो बन रहा है। ये देखें, एक ये है, इसमें भी बच्चा हमारे पास बन रहा है। और ये लास्ट अंडा है, और इसमें भी हमारे पास, अगर आप देखें, ये मैं आपको दिखाऊं, तो ये भी बच्चा बन रहा है। तो इस तरीके से हम करते हैं अपने अंडों की कैंडलिंग। तो आपने ऐसे इनकी कैंडलिंग करनी है, और इसमें चेक कर लेना, और जो अंडे ख़राब होंगे